किसी भी देश की वायुसेना में सबसे महत्वपूर्ण होते हैं लड़ाकू विमान। उनकी गति, उनकी मारक क्षमता, रडार में न पकड़ाने की काबिलियत और हथियार से ही उस वायुसेना या उस देश की ताकत का अंदाजा लगता है। भारत के राफेल फाइटर जेट को इस सूची में शामिल किया गया है, जबकि तेजस मार्क ए को भी सराहा गया है। हालांकि वो दुनिया के 10 खतरनाक फाइटर जेट्स की सूची में शामिल नहीं हो पाया है। दुनिया के 10 सबसे खतरनाक फाइटर जेट में पहले नंबर पर है लॉकहीड मार्टिन F-35 लाइटनिंग। नंबर 1 पर होने के बावजूद इस अमेरिकी फाइटर जेट की गति और नियंत्रण को लेकर विवाद है। इसके बावजूद इनके 750 प्लेन्स बन चुके हैं। इनका उपयोग 11 देश कर रहे हैं। कई देश और उत्पादन की मांग भी कर रहे हैं। इसे एक ही पायलट उड़ाता है। इसकी लंबाई 51.4 फीट, विंग स्पैन 35 फीट और ऊंचाई 14.4 फीट है। इसकी अधिकतम गति 1975 किलोमीटर पर घंटा है। यह अधिकतम 50,000 फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। दूसरे नंबर पर है सुखोई Su-57। यह रूस का पहला स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है। इसका मैक्सिमम स्पीड 2135 किलोमीटर पर घंटा है। यह अधिकतम 66,000 फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। इसे एक पायलट उड़ाता है। इसकी लंबाई 65.11 इंच, विंग स्पैन 46.3 फीट और ऊंचाई 15.1 फीट है। इसमें 30 मिलीमीटर की ऑटो कैनन लगी है। इसमें 12 हाई पॉइंट्स भी है, 6 अंदर और 6 बाहर। इसमें हवा से सतह, एंटी शिप, एंटी रेडिएशन गाइडेड, अनगाइडेड क्लस्टर बम, एंटी टैंक बम एंड एक्टिव होमिंग बम भी लगाए जा सकते हैं। तीसरे नंबर पर है चेंगडू J-20, चीन का पहला 5वीं पीढ़ी का फाइटर जेट। इसे J-20 माइटी ड्रैगन भी बुलाते हैं। यह बेहद भारी और ताकतवर लड़ाकू विमान है। चीन ने इसे अमेरिकी F-22 और Su-57 से टक्कर लेने के लिए बनाया है। इसकी अधिकतम गति 2450 किलोमीटर पर घंटा है। यह अधिकतम 66,000 फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। इसे एक ही पायलट उड़ाता है। इसकी लंबाई 69.7 फीट, विंग स्पैन 42.8 और ऊंचाई 15.5। इसमें 6 तरीके से मिसाइलें अंदर की तरफ लगाई जा सकती हैं। बिना हथियार और ईंधन के इसका वजन 17,000 kg है।